महनाज। महनाज। आपको क्या था, खांसी? जी। खांसी सी परेशानी थी आपको, है ना? गले में परेशानी थी, खांसी से। हाँ, अभी मैंने आपको दवाई डाल ली, आप बहुत परेशान सी थी, तो अभी थोड़ा इसके सा डालने के बाद में कुछ आपको अच्छा सा लगा? मुझे थोड़ा सुकून से लगा, इतना नहीं हो रहा जितना ज़्यादा हो रहा था। अच्छा अच्छा, मतलब ये जो है आपको 5-7 मिनट में ही आपको काफ़ी हाँ, थोड़ा अच्छा सा है, सुकून से लगा थोड़ा। अच्छा सा लगा। चलो ठीक है बस। और खाने में क्या लेना है?